रुको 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 गाइस, क्या आप भी YouTube साउंड इफेक्ट ढूंढ ढूंढ के परेशान हो चुके हैं? तो ये वाला वीडियो सिर्फ आपके लिए। तो इसके लिए आपको सिंपली आपका गूगल फ़ोन के गूगल में आना होगा। गूगल में आके आपको सर्च करना होगा myinstant.com। माई सिंपली ये वाले वेबसाइट में आपको आ जाना होगा और इधर जितने भाई इतने सारे आपको साउंड इफेक्ट मिल जाएगा। इधर देखिए एक साउंड इफेक्ट मैं जैसे लगा रहा हूँ। तो है ना ये मजेदार। तो ऐसे वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए अभी जल्दी से जल्दी।